हेलो एवरीवन, मैं हूँ पूजा और मेरे चैनल इंडियन वेज कुकिंग में आप सबका स्वागत है। सो गाइज, आज हम बनाने वाले हैं समर स्पेशल वर्जिन मोहितो। इसे बनाना काफ़ी सिंपल है और काफ़ी इजी रेसिपी है इसकी। तो इन गर्मियों में आप नॉर्मल नींबू पानी की जगह वर्जिन मोहितो बनाइए और एंजॉय कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सो वर्जिन मोहितो बनाने के लिए यहाँ मैंने 10 से 15 फ्रेश पुदीने के पत्ते लिए हैं, जिनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। एक नींबू लिया है बड़े साइज का और उसको मैंने ऐसे छिलके के समेत छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर आपके पास छोटे नींबू है तो आप 2 नींबू ले लें। और 2 टीस्पून यहाँ मैंने पाउडर शुगर लिया है। अगर आपके पास पाउडर शुगर ना हो तो आप नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं। और थोड़े से यहाँ मैंने आइस क्यूब्स लिए हैं। और चाहिए हमें प्लेन सोडा। तो यहाँ मैंने क्लब सोडा लिया है, आप इसकी जगह स्प्राइट या फिर कोई भी लेमोनेड भी ले सकते हैं। तो 1 गिलास हम क्लब सोडा लेंगे। और यहाँ मैंने एक मडलर ले लिया है और अब हम इसमें 8 से 10 पुदीने के पत्ते ऐड कर लेंगे। थोड़े से नींबू के टुकड़े भी डाल देंगे, लगभग 5 से 6। और बस अब हम इसको ऐसे मडल कर लेंगे ताकि उसका पूरा फ्लेवर और पूरा जूस निकल जाए, जो मिंट का और लेमन का था। और जो लेमन की स्किन में जो लेमन ऑयल होता है वो भी पूरा अच्छे से निकल चुका है और इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब इसी में जो हमने पाउडर्ड शुगर ली थी वो भी डाल देंगे, 2 छोटे चम्मच। और इसको भी मडल कर लेंगे इनके साथ ही, ताकि ये भी पुदीना और नींबू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और पूरी मेल्ट हो जाए। तो इसीलिए हमने पाउडर्ड शुगर ली थी कि वो जल्दी से पिघल जाती है। तो देखिए पूरी मिक्स हो चुकी है। तो अब एक ग्लास ले लेंगे और जो भी हमने मिक्सचर बनाया है चीनी का, नींबू का और पुदीने का, वो ग्लास में डाल देंगे। और अब हम इसमें 1 पिंच ब्लैक सोल्ट डाल देंगे। ये ऑप्शनल है पर इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अब बस इसमें आइस डाल देंगे ऊपर से, जितना भी आपको ठंडा पसंद हो आप आइस डालिए। और इसमें प्लेन सोडा डाल देंगे अब। और अगर आप सोडा की जगह मार्केट वाला लेमोनेड या फिर स्प्राइट यूज़ कर रहे हैं तो आपको शुगर नहीं डालना है, क्योंकि उसमें ऑलरेडी शुगर होता है। और बस इसे मिक्स कर देंगे अब एक स्पून की हेल्प से या स्ट्रॉ से। और गार्निश कर देंगे एक लेमन स्लाइस से। थोड़ा सा मिंट लीव्स भी लगा देंगे फ्रेश। और लीजिए, हमारा समर स्पेशल वर्जिन मोहितो एकदम तैयार है। आप इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, बी हेल्दी, बी हैप्पी।